अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज का व्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज मैं आपके साथ क्लीनिंग शेयर करूंगी अपने किचन की। तो काफ़ी ज़्यादा मुझे कमेंट्स आ रहे थे आप अपना किचन दिखाएं, तो मैंने सोचा थोड़ी सी क्लीनिंग करूंगी तो आपके साथ भी शेयर कर दूं। वैसे तो आप लोग वीडियोज़ वगैरह में शॉर्ट वीडियोज़ में देखते रहते हैं मेरा किचन, लेकिन अलग से मैं एक वीडियो भी बना दूँगी। और आज घर की डीप क्लीनिंग कर रही थी मैं, तो अच्छे से मैंने सारा कुछ रूम वगैरह साफ़ कर लिए थे। उसके बाद मैं किचन में आ गई थी। फ्रिज वगैरह भी मैंने ये ऑलरेडी ये साफ़ कर ली। और सबसे मुश्किल काम मुझे फ्रिज साफ़ करना लगता है। और छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो कि बहुत तरीके से रखनी होती है, वरना वो बहुत ही गंदी लगती है फ्रिज। तो अब मैं कैबिनेट वगैरह अपने साफ़ कर रही थी। और स्पून वाला जो ड्रॉ है वो तो रोज़ ही बच्चे एक स्पून लेंगे तो बाकी सारी इधर उधर कर देंगे, तो मैं वो साफ़ कर रही थी। और मैं ये वाला स्प्रे यूज़ कर रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा है, ये मल्टी यूज़ के लिए। तो ग्लास वगैरह या आप कुछ भी इससे साफ़ कर सकते हैं। कैबिन वगैरह मैं साफ़ करती हूँ, फ्रिज भी साफ़ कर लेती हूँ, और प्लास्टिक की चीज़ें जो होती हैं सब कुछ इससे साफ़ हो जाता है अच्छे से। और ये मैंने जो स्पून वाला जो ट्रे है ये मैंने मंगाया था, आई थिंक शीन से ऑर्डर किया था मैंने, या अमेज़ोन से ऑर्डर किया था। तो अपने ड्रॉस के हिसाब से जो उसकी लेंथ होती है और जो साइज़ होता है उस हिसाब से मैंने ऑर्डर किया था। तो ये एक तरफ मैं वुडन वाली रख रही हूँ और दूसरी तरफ दूसरी स्पून रख रही हूँ, और एल्युमिनियम और फॉइल वगैरह मैं उस साइड रख रही हूँ। तो इस तरह आसानी से मिल जाती हैं चीज़ें। और ये जो स्पैचुला वगैरह ये सारी चीज़ें मैं जो एक साइड पर रखती हूँ ताकि मिलने में आसानी हो जाए। और काफ़ी अच्छा रहता है ये, इसके अंदर स्पून इधर से उधर नहीं होती। तो पहले तो मैं सारे स्पून ही एक ही साइड पड़ी रह एक दूसरे के ऊपर गिर जाती थी और पड़ी रहती थी। जब से मैंने ऑर्डर किया तो बहुत इजी हो गया। और बच्चों के स्पून वगैरह एक साइड पर रख देती हूँ। तो आज मुझे ये काम कंप्लीट करना था। मुझे लग रहा था कि ये बहुत दिनों से पड़ा हुआ है। तो वैसे तो मैं साथ साथ करती रहती हूँ, रात को मैं अच्छे से क्लीन करके सोती हूँ किचन, लेकिन ये फिर रह गया था तो फिर मैंने सोचा कल कर लूँगी। और इसके बाद मुझे खाना भी बनाना था, और मैं आपके साथ आगे शॉपिंग भी अपनी शेयर करूँगी जो मैं आइकिया से मैंने चीज़ें ली थी। थोड़ी सी किचन की चीज़ें ली थी। तो आइकिया की चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। और जल्दी से मैं इसको क्लीन करती हूँ, फिर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो कैबिन वगैरह मेरा हो गया था क्लीन। स्पाइस वाला कैबिन भी जो बहुत ही ज़्यादा मैस हो जाता है तो वो भी क्लीन हो गया था। और अब मैंने ये जो अपना बर्तन वाला है कबर्ड उसको भी साफ़ कर लिया था। अब मैं बना रही थी खाना। तो आज बन रहे थे आलू वाले पराठे। और मैंने तेमू से ये ऑर्डर किया था शूज़ वाला। तो ये देखिए शूज़ ऐसे पड़े हुए हैं, और ये ऑर्गेनाइज़ कर लिया था मैंने जल्दी से इसको। तो अब देखना है इसके बाद कितने अच्छे लगते हैं शूज़। तो शूज़ तो वैसे बिखरे पड़े थे और बहुत बुरे लग रहे थे, तो मैंने शूज़ ऑर्गेनाइज़र ये तेमू से ऑर्डर किया। अगर आप लोग भी करना चाहते हैं तो कर लें, बहुत ही अच्छा है। तो काफ़ी ज़्यादा इसमें अभी भी स्पेस है। तो मैं आपको दिखाती हूँ अब जो मैंने आइकिया से शॉपिंग की थी। और ये स्पून लिए थे मैंने, इसमें 3 सेट थे, तो काफ़ी रीज़नेबल भी होती हैं आइकिया की चीज़ें और काफ़ी अच्छी भी होती हैं। तो ये लिए थे मैंने स्पून, इसमें 3 किस्म के हैं। और ये ब्लैक कलर के बाउल थे जो कि बहुत ही अच्छे लग रहे थे मुझे। वाइट कलर के ऑलरेडी मैं ले चुकी थी, तो अब मैंने ब्लैक लिए हैं ये 2। और काफ़ी अच्छी अच्छी क्यूट क्यूट चीज़ें होती हैं उधर। और ये स्पैचुला लिया था मैंने, इसका कलर बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा लग रहा था। और कटर वगैरह लिया था मैंने पील ऑफ करने के लिए वेजिटेबल या फ्रूट वगैरह को जो होता है।
और ये बच्चों के लिए स्पून वगैरह बहुत ही अच्छी रहती हैं। इसमें फ़ोक भी होता है और इसमें बटर जो स्पून है वो वाला भी होता है। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा होती हैं, तो बच्चे आराम से इससे खा सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा होता है ये। तो कुछ ज़्यादा चीज़ें तो नहीं मैंने ली, लेकिन ये कि जो ज़रूरत की चीज़ें हैं जो वो मैं ली, ये प्लेट्स वगैरह लिए हैं जो बच्चों के लिए, और कप केक्स मोल्ड लिए हैं। तो इसके अंदर आई थिंक 65 है और ये काफ़ी देर तक चल जाते हैं। तो बच्चों के मुतालिक ही कोई चीज़ें थी जो मुझे अच्छी लग रही थी, और कैंडल ये मुझे बहुत अच्छी इसकी लग रही थी फ्रेगरेंस, तो मैंने ये ली है। और ये एक वाज़ लिया, बहुत ही प्यारा था, इसके फ्लावर्स वगैरह मैंने अभी ऑर्डर करने। तो ये थी मेरी शॉपिंग। आई होप कि आप लोगों को पसंद आया व्लॉग होगा। पसंद। अब नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।